मलेशिया में बम्बा पाइप और फायर अलार्म के काम में जो फुल कारीगर है उसकी कम से कम 150 रिंगट 8 घंटे की दिहाड़ी होती है। और अगर वो उससे भी ज़्यादा जैसे सुपरवाइज़र है या कोई और ज़्यादा सीनियर एक्सपीरियंस रखता है तो उसकी उससे ज़्यादा दिहाड़ी भी हो सकती है। जैसा कि ये देखें चाइनीज़ काम कर रहा है यहाँ पर, ये कारीगर है, इसकी तकरीबन 150 रिंगट्स प्लस इसकी 8 घंटे की दिहाड़ी है। चाइना से यहाँ पे जॉब के लिए आया हुआ है, इंग्लिश नहीं जानता, सिर्फ चाइनीज़ ज़बान जानता है। अगर इंग्लिश जानता तो मैं इसका इंटरव्यू करके भी आपसे शेयर करता। अगर इनसे बात करनी पड़े तो ट्रांसलेटर यूज़ करना पड़ता है।